दोस्तों जरा रुकिए, अगर आपको बार बार खांसी होती है या सीने में जलन रहती है तो अपने आसपास उगने वाली इस छोटे से पौधे को पहचान लीजिए। इसका नाम है मकोय, जिसे कई जगह सफेद फूल वाली भटकैया भी कहते हैं। ये 1 साल में उगने वाला जंगली पौधा है। इसमें छोटे छोटे सफेद फूल आते हैं और जब इसके फल पक जाते हैं तो काले और हल्के मीठे हो जाते हैं। बचपन में गाँव के बच्चे इसे तोड़कर बड़े मजे से खाते थे। उपयोग की बात करें तो इसके साफ पत्तों को उबाल कर सब्जी बनाई जाती है। कुछ लोग इसे सुखा कर रख लेते हैं और जरूरत पड़ने पर थोड़ा सा लेकर शहद या नाशपाती के साथ काढ़ा बनाते हैं। लेकिन याद रहे, कच्चे फल या ज्यादा मात्रा में इसका सेवन न करें।